तो यहाँ हमारी तुलसी जो है ये हरी भरी है और इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है। और बच्चों को यदि जुकाम हो जाए या खांसी आ रही है तो उसको ठीक करने का सबसे आसान तरीका आप लोग को बताते हैं। एक रात में जुकाम और खांसी ठीक हो जाएगी। हमारे बच्चे यही पीते हैं और हम यही देते हैं इसको। और तो चलिए अभी हम आप लोगों को बताते हैं इसमें तुलसी के साथ हम क्या ऐड करते हैं, तो ब्लॉग में पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर हमारी जो तुलसी है तो उसको शाम को नहीं तोड़नी चाहिए और हमने दिन में तोड़ ली थी और ये हम जा रहे हैं गरम करने। आपके पास ज़्यादा तुलसी है तो उसको मिक्सी में पीस लीजिए और यदि कम है तो हाथ से निचोड़ कर आप रख सकते हैं। और हल्का सा पानी आप लोग 1 चम्मच या 2 चम्मच डाल सकते हैं। और आपको ऐसे उबालना है तो खड़ी पत्तियां भी उबाल सकते हैं, इसमें ज़्यादा पानी पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा भी हम डाले हैं, अभी और डालेंगे। तो फिर इसको हम उबाल लेंगे और इतना ही बचना चाहिए लगभग जितना हम है। तो इसको हम गरम कर लेंगे। गरम करने के बाद इसका जो तुलसियों का जो निचोड़ निकलेगा उसके बाद हम इसको छान लेंगे। छानने के बाद छानने के बाद इसमें हम हल्का सा जो शहद होता है हनी भी, तो ये हमारे पास रखा हुआ है। तो इसको हम आधा चम्मच या उससे भी कम डालेंगे क्योंकि ये कड़वाहट रहती है तो बच्चे बहुत कम पीते हैं और मिठास पाने के पर तो बच्चे जल्दी खा लेते हैं, तो इसलिए हम इसको इसमें डालेंगे और ये बहुत फ़ायदा करता है खांसी जुकाम में। तो चलिए अभी हम ये गरम कर लेते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। पूरा ब्लॉग आप लोग देखिएगा। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा और पानी ले लिया हमने जैसा कि कहा था। तो ये देखिए इतना पानी हो गया, इसको हम गरम कर लेंगे धीमी आंच में, बिल्कुल धीमी आंच में गरम करेंगे जिससे कि ये जले भी ना, अच्छे से उबल जाए। आपने पालक को उबाला होगा उसी प्रकार इसमें भी कस निकलेगा इसका। और ये तुलसी की आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और आप लोगों के बच्चे स्वस्थ होंगे। और एक रात में आप लोग दे दीजिएगा और रात को सोने के समय आप दीजिएगा जब बच्चे सोएं। जैसे दोपहर में आप लोगों को देना है, कोई दूध मत पिलाइएगा, दूध पिलाने के बाद नहीं देना है। जैसे शाम को बच्चे सोने जा रहे हैं तो उनको ये आप चटा दीजिए तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। या फिर बाद में दूध मत दीजिएगा, करिए मतलब इसके आधा घंटा पहले आप दे दीजिए दूध के या आधा घंटा बाद। तो ये अभी हम उबालेंगे, उसके बाद हम बच्चे खाना खा चुके हमारे। तो अब जा रहे हैं इसको हम गर्म करके उनको जब लेटेंगे तो ये हल्का हल्का गुनगुन उनको खिला देंगे। और सोने के वक्त ही दीजिएगा जिससे कि बच्चे अच्छे से खाकर अच्छे से सो जाएं और आराम से सुबह अच्छी से नींद से उठेंगे और स्वस्थ होंगे और खांसी तो बंद हो जाएगी। ये आप लगातार 3 दिन तक दीजिएगा, हर शाम को या हर दोपहर को। आप दे पाएँ तो सुबह शाम दोनों टाइम दीजिए, जैसे कि दोपहर में और शाम को दोनों टाइम दे सकते हैं। या आप शाम ही दे रहे हैं तो दे दीजिए, तब भी आपको 3 दिन तक देना है जिससे कि ये जल्दी कवर हो जाता है, मतलब सही हो जाएंगे बिल्कुल। तो ये देखिए हमारी पत्तियाँ उबल गई हैं। चम्मच हम ले लेते हैं। मेरे अंगना में तुलसी सजाए रखन, हमको सुहागन बनाए रखन। ये देखिए येलो कलर का हो गया है, अभी ये और उबलेगी। इसको हम हाथ से भी बाद में निचोड़ देंगे। ये देखिए इतना सारा निकल आया तेल के जैसा, ये भी अच्छे से और निकलेगा इसमें। तो इसको हाथ से बाहर निचोड़ देंगे। ये जो पत्तियाँ तो यहाँ पे हमारी पत्तियाँ उबल गई हैं बिल्कुल।
तो अब इनको हम हटा लेंगे, नहीं पानी ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल 3 चम्मच या 4 चम्मच ये बन गया है। गैस बंद कर दिए हैं। छोड़ ना, भेज ना दियो, तुलसी कवर करो बस। तुलसी गरम है ना, तो की वजह से को हम बनेगा। देखो बिल्कुल देखिए, रस तो नहीं बचा, बचा वही रहता। तो नाक कैमरा इधर हुआ था, बीचों बीच में बनवा दे वीडियो। लहम करी जरा था, देखो कत्ती तुलसी रहा, इतनी अच्छी छोटी सी, ठीक चाय भी बना सकत बाद में। मीठा ना लगे इसलिए चम्मच शहद, बिल्कुल गुन गरम ही नहीं बचा थोड़ा सा। चलो बनकर तैयार। ये देखो ऐसा कलर, ये काढ़ा समझ बे करो। ये कल फिर सुबह दे देवे और इसका कटोरी बोल दियो कल तो ना बोलते कोई बात नहीं। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी बनकर तैयार हो गया है तुलसी वाला काढ़ा, इसे कहते हैं शहद और तुलसी का मिक्स। तो ये बच्चों को पिलाएंगे जिससे कि ये जुकाम भी नहीं होगा और जो खांसी जुकाम बुखार है वो ठीक हो जाएगा। जुकाम है, खांसी आवत रहा था, दवा पीना, इससे फ़ायदा हुआ था। कई दिन में एक ठीक आ जाती हूँ। हाँ। खांसी हाँ। बंद हो जाती। हाँ। बिल्कुल। हाँ। दूसरे दिन सही। हेलो गाइस, अभी शाम के बज गए हैं 8:22 और आज अभी हम बिल्कुल भी टाइम नहीं पाए हैं। आज सुबह से थोड़ी देर के लिए पाए थे, सुबह जब काम करने के बाद 8 से 9:30 के बीच में हमने आराम किया है और उसके बाद गेहूं में लगे थे। फिर उसके बाद मैंने कपड़ा धुला, कपड़ा धुलने के बाद थोड़ी देर हम मोबाइल एडिटिंग की है। उसके बाद में हम गए हैं कपड़ा पसारे हैं, पसारे के बाद में गेहूं बाहर पड़े रहा उनका दोबारा चलावे गए। उसके बाद में उनका हम 1:30 बजे से ओसाए हैं, फिर छोड़े हैं, बीने हैं। ये सारा काम करने के बाद उसके बाद बज गए थे 2:50 और फिर अब हम फिर आए हैं। फिर बहुत सारे काम थे, आज 1 मिनट भी टाइम नहीं मिला। फिर हमारे पास रखा था मैदा को हमने चाला है, थोड़ा सा रखा था, लगभग 1 किलो के 1-1.5 किलो था। उसके बाद जो पुलाव वाले चावल रहा है हमारे पास वो हम चाले हैं, जबकि अच्छे थे लेकिन हमने कहा कि चाल के छोड़ के रख दे, तो वो रखे हैं। फिर झाड़ू लगाए हैं, झाड़ू लगाने के बाद और यहाँ पे जो ये खिड़की पड़ी हुई तो इसका पेपर हमने हटाया है। यहाँ पे बालू बहुत गिर रहा है, बालू देखो कितना गिरा पड़ा है, तो ये हम पूरा साफ करें नहीं, इसमें हम लगाएंगे नया पेपर। और फिर हम खाना बनाए हैं, पूजा किए, पूजा करने के बाद 6 बजे खाना बनाया। फिर मोबाइल में एडिटिंग दूसरी वीडियो हम अपलोड किए हैं वो भी देख रहे थे और एक मूवी भी देखे हैं उसके बीच में। फिर और अब जाकर थोड़ा सा खाना वाना खाने के बाद अब जा रहे हैं, इतने सारे जो सुबह कपड़े धुले थे वो सारे पड़े हुए हैं, तो अब जा रहे हैं कपड़े धुलने, वो फोल्ड करने, कपड़ा फोल्ड कर देंगे। उसके बाद फिर आराम से मोबाइल की एडिटिंग करेंगे और इस ब्लॉग को भी एडिटिंग करना है, इस ब्लॉग की भी एडिटिंग, ये वीडियो नेक्स्ट दिन आप लोग को देखने को मिलेगी। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं और आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। सुप्रिया वर्मा का प्यार भरा नमस्कार, प्रणाम, गुड नाइट, राधे राधे, जय श्री राम सभी को। ये शैतान बच्चा यस और इसको हमने दवा पिलाई है वो तुलसी की पत्ती और शहद का, तो आप लोगों ने आगे देखा होगा, तो आप लोगों को दिखा दिए हैं अभी। तो इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। और आज हमारे बेटे को 2 हफ्ता हो गया है, इसको जुकाम और खांसी हो रही है, बुखार नहीं है। तो ये हमने तुलसी की पत्ती और शहद को पिला देंगे शाम को, अब पिला दिया है, मतलब अभी रो रहा है।
तो इससे बहुत जल्दी कवर होता है और ये 2 दिन में अभी देखना बिल्कुल इसका जुकाम जो खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आप लोगों से मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं, बाय बाय। बस भी कर रहा